भारत में जब भी मजबूत बाइक्स की बात आती है तो राजदूत का नाम उसमें जरूर आता है। इसे भारत की पहली स्पोर्ट्स बाइक भी मानी जाती है। राजदूत की शुरुआत 1962 में हुई थी, लेकिन उसे पहचान मिली 1973 में फिल्म बॉबी से। तब ये 175 सीसी में आती थी। बाद में ये यामाहा के साथ 350 सीसी इंजन में भी आई। इसके बाद इसने पीछे मुड़कर नहीं देखा और लोग इसके दीवाने हो गए। 1980 से 1990 तक के समय में राजदूत ने भारत के बाइक मार्केट में खूब नाम कमाया, लेकिन धीरे धीरे ये ओल्ड फैशन हो गई और लोग इससे मुंह मोड़ने लगे। लेकिन कुछ लोग आज भी इसके शौकीन हैं। अगर आपने राजदूत कभी चलाई है तो कमेंट करो और शेयर करो। ऐसे और वीडियो देखने के लिए सर्च करें राजदूत।